नमस्कार दोस्तों। आज हमारे सामने है स्मार्ट ब्रेसलेट जो कि मैंने शंघाई चाइना से ख़रीदा है 500 रुपये का। इसमें हम कॉल रिमाइंडर, मैसेज रिमाइंडर, ऑक्सीमेट्री और फटीग के मेजरमेंट्स कर सकते हैं। और उसके अलावा ब्लड प्रेशर, हार्ट रेट, स्पोर्ट्स रीडोमीटर भी कर सकते हैं। ये वही स्पेसिफिकेशंस है जो मैंने आपको अभी पहले बताए। काफ़ी यूनिक टाइप की पैकिंग है इसकी। तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। काफ़ी सस्ती स्मार्ट वॉच आप इससे बोल सकते हैं। ये रही हमारी स्मार्ट वॉच। ये इसका चार्जर है। ये इसकी मैन्युअल है। ये मेड इन चाइना है। अब इसको बाजू में रखते हैं। इसकी चार्जर मुझे बहुत अजीब सी लगी। क्वालिटी बहुत अच्छी है इसकी। अभी हम स्मार्ट वॉच को देखते हैं। शायद ये पहले से ही चालू लगती है। अरे 2500 स्टेप्स पहले से ही हो गए हैं। मुझे लगता है कि मेरी बैग में ही चालू रह गई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब, शेयर, लाइक एंड कमेंट। नमस्कार दोस्तों।